और मैं जा रहा हूँ आज बूंदी। बूंदी के आगे जा रहा हूँ, तो क्या क्या सीन होता है। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आई होप करता हूँ सब अपने अपने घर पर ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों फिर से मैं आ गया एक और न्यू व्लॉग के साथ। तो दोस्तों बने रहने एंड तक। और मैं जा रहा हूँ आज बूंदी। बूंदी के आगे जा रहा हूँ, तो क्या क्या सीन होता है वो सब आपको मैं बताऊँगा। और व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखना, और काफ़ी मज़ा आने वाला आप लोगों को। और मैं भी मेरी लोकेशन का कुछ पता नहीं है, मैं कहीं पर भी जा सकता हूँ। तो लोगों को एंड तक बने रहना, और चलते हैं बूंदी की चलते और मिलते हैं आप लोगों से रोड में जाके, क्योंकि अपना आप लोगों को पता ही अपना रास्ता बहुत ख़राब है, तो कहीं गिर जाए। मैं और बुआ दोनों जा रही हैं कुछ काम है, तो मिलते हैं। तो एक और बात बता दूँ आप लोगों को, मैं जा रहा हूँ इस बाइक में। अपनी बाइक है अपनी, और इसमें मैंने बैग है मेरे पीछे, इसमें कपड़े वगैरह ले लिए मैंने। और पता नहीं कहाँ पर चल जाऊँ, और लोकेशन अभी तक मुझे खुद को पता नहीं है मैं कहाँ जा रहा हूँ। अभी तो मैं जा रहा हूँ बूंदी के आगे खटकर, वहाँ पर जा रहा हूँ। फिर वहाँ की लोकेशन के बाद मुझे कुछ भी पता नहीं है मैं कहाँ पर जाऊँगा। तो मिलते हैं आप लोगों से। Got a monster inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling in the sword, never getting bored. Loves the blood and gold, always wanting more. Freedom from the source, they don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you let scars rip, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. Hit stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honestly. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. So, you locked away inside with the key control, by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling in the sword, never getting bored. Loves the blood and gold, always wanting more. Freedom from the source, they don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you let scars rip, you'll be chewed up and discarded. And
this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protected. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. हेलो दोस्तों, मैं आ गया खटगढ़ के पास। आज खटगढ़ में आ गया और यहाँ बहुत ज़बरदस्त बारिश का मौसम हो रहा है। और दोस्तों, मैं खटगढ़ आया था मेरी बुआ को लेकर मोबाइल लेने। मोबाइल मिल रहे हैं इनको, जो नाम आया था। बुआ हमारी वहीं घर पे रहती है अभी, और वहाँ से मैं बुआ को लेकर यहाँ पर आया हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर फ़ोन नहीं मिला, मैं इनके गांव में जाके आ गया और वहाँ पर फ़ोन नहीं मिल रहे हैं, बूंदी मिल रहे हैं। और बूंदी से ही वो टोकन बोलते हैं, वो टोकन कट रहे हैं जब भी फ़ोन मिलता है। तो टोकन यहाँ पर नहीं कट रहे हैं, बूंदी कट रहे हैं। तो बुआ यहाँ पर पूछ रही है भाई टोकन यहाँ कट रहे होंगे खटगढ़। तो दोस्तों, अभी मैं जा रहा हूँ खटगढ़ से अपनी सिस्टर के, टिंगू सिस्टर है, वहाँ पर जा रहा हूँ। तो दोस्तों, क्या सीन होता है तो मिलते हैं आपको। और बहुत खतरनाक माहौल हो रहा है भाई बारिश का। ये देखो इधर बारिश का माहौल, अरे खटगढ़ है और बुआ वो वहाँ पर रही, अरे अपनी बाइक है। दोस्तों, ये देखो कंपाउंडर के दिन आ गए। उड़द सोयाबीन सब इनको काट रही हैं अभी ये। दोस्तों, इधर तो कटने लग गए, अपनी तरफ तो नहीं कट रहे अभी। और ये माहौल देखो खटगढ़ का, बहुत खतरनाक माहौल है। और इधर देखो ये पहाड़ी हैं, बूंदी की श्रृंखलाएँ हैं। और इधर देखो बारिश है। अभी मेरे जीजाजी से कॉल करके पूछा था मैंने, वो बोल रहे हैं कि बारिश आ रही है, अभी यहीं रुक जाना आप लोग खटगढ़ी, थोड़ी देर खेत भर चुके हैं ठपाठप। तो चलते हैं, मिलते हैं आप लोगों से आगे। दोस्तों, यहाँ पर निकल रही हैं गरम गरम जलेबी और कचौरी, और बुआ ले रही हैं जलेबी। और दोस्तों, यहाँ का माहौल देखो, जाम लग गया बहुत खतरनाक। लोग देखो माहौल। Got a monster inside of me, you better watch out. If your enemy's a road ahead, a full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. He gets caught real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, said to live this war, never getting bored, loves the blood and gold, always wanting more, beating from the source. They don't really understand until they feel the force of heart in. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you ain't chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protected. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder. हेलो दोस्तों, तो मैं आ गया मेरी सिस्टर के घर। और मैंने व्लॉग बंद कर दिया था क्योंकि रास्ते में बारिश आ गई थी बहुत ख़तरनाक। तो इसीलिए मैंने व्लॉग बंद कर दिया। और फिर मैंने यहाँ आके और स्टार्ट किया। मैंने कपड़े वपड़े सब चेंज कर दिए क्योंकि बारिश में सब कपड़े भीग गए थे मेरे। और अभी टाइम हो गया 6 बजने वाले हैं। और दोस्तों, यहाँ का माहौल आपको मैं बताऊँ, बहुत ख़तरनाक माहौल है और बारिश भी ज़बरदस्त हो गई। तो मैं बताता हूँ मेरी सिस्टर का घर और इधर का माहौल। अभी देखना आप लोग, दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों, ये है, इस गांव का नाम है
लोहारपुरा इस गांव का नाम है। और दोस्तों इधर की पहाड़ियाँ देखो आप लोग, और पहाड़ियाँ, और यहाँ पर बसें आती है बहुत सारी, बार बार आती है जयपुर वाली। और आप लोग देखो ये पानी भर गया है, देखो यहाँ पर ये पानी भरा यहाँ पर है, देखो पूरा रास्ता में पानी पानी है, इतनी ज़बरदस्त बारिश हुई है। और यहाँ पर गायों को लग गई। और ये इधर है, ये नहर है, पानी की नहर। और इधर 4 व्हीलर, पूरा रास्ता ख़राब है, आप लोगों ने मैंने दिखाया है उसमें। और ये भी खाना बनना है। दोस्तों ये है मकान हुआ का। अभी क्या यहाँ पर जगह नहीं है, इसीलिए ऐसे ऊपर बनाएंगे, एक कमरा ऊपर बनाया जाएगा। ऊपर बनाएंगे क्योंकि नीचे जगह नहीं है इतनी सारी, क्योंकि इधर भी पहाड़ी है और इधर भी पहाड़ी है और उधर भी पहाड़ी है, तो पहाड़ियाँ हैं, तो इसीलिए से इधर ऊपर बनाएंगे और नीचे पूरे इधर रखेंगे। 8 सीट डलवा देंगे, हो जाएगा मकान। अभी गए हैं टीचर और जीजाजी और अपनी बहन अपने लिए बूटे लेने गए, बूटे खाएंगे। और अभी बना रहे हैं हम सब्जी और पूड़ी, अभी खाएंगे। तो दोस्तों मैं आ गया लोहारपुरा, और यहाँ पर बहुत सारे डूंगरे हैं, एक और दिखाऊं आपको कैसा। वो बंदर देखो, बंदर क्या कर रहे हैं, जू निकाल रहे हैं और जू को वो खा रहा है। देखो देखो उसे कुचल रहा है, वो जू को खा जाता है मुंह में। देखो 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 जू निकाल रहा है, वो देखो ले जा, वो देखो। दोस्तों ये है स्कूल, यहाँ की लोहारपुरा की स्कूल है। ये देखो माहौल है, माहौल। तो दोस्तों आई होप करता हूँ ये लोग आपको अच्छा लगा होगा। अगर लोग अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना। और मैंने मेहनत की इस व्लॉग में, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना कि अपना व्लॉग आपको कैसा लगता है। तो फुल सपोर्ट करो। मिलते इसके नेक्स्ट व्लॉग के साथ, न्यू टॉपिक के साथ। जब तक आप सभी को दिल से राम राम, और सभी भाइयों को लव यू ऑल। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ।